यूपी सरकार बदमाशों का एनकाउंटर कर अपराध को खत्म करने का दावा भले ही कर रही हो, लेकिन बेखौफ बदमाश वारदात को अंजाम देकर पुलिस को खुली चुनौती दे रहे हैं। ताजा मामला उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी जिले के मंझनपुर थाना इलाके के टेवा चौकी से महज 500 मीटर की दूरी का है, जहां स्कॉर्पियो और बाइक से आए बेखौफ बदमाशों ने जानवरों से भरा एक ट्रक लूटने का प्रयास किया। बतौर ट्रक ड्राइवर बदमाशों ने ट्रक के सामने स्कॉर्पियो गाड़ी लगाकर रोक लिया। वहीं बदमाशों को पास आता देख ड्राइवर ने 100 नंबर पुलिस को फोन किया तो बदमाशों ने गोली मार दी। पुलिस जब तक घटना स्थल पर पहुंचती उससे पहले ही बदमाश मौके से फरार हो गए। वहीं घायल ड्राइवर जावेद को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उसकी हालत गंभीर बताई जा रही है। पेश है कौशाम्बी के संवाददाता राम किशन की खास रिपोर्ट। घटना हुई सर, मेरे ड्राइवर ने फोन लगाया, एमपी से माल लेके लोड करके आ रहा था, कानपुर की तरफ जा रहा था सर। उसने भी ड्राइवर को 1 दर्जन से लोग करीब ज़्यादा थे और उसके बाद ड्राइवर को मेरे गोली फायर कर दिया। बदमाश पीछा करके आ रहे थे। क्या लदी थी गाड़ी में? लेके आ रहे थे, कानपुर ले जा रहे थे। 10-12 लोग हमको रोक के उतार रहे थे, हम नहीं उतरे तो हमको गोली मार